हेलो गाइज, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम तैयब है। वेडियो चैनल में आप लोग का स्वागत है। तो गाइज देखिए, यहाँ पर मेरा काम चल रहा है। जो लास्ट काम है, सेंटर शो रखना है। बहुत सारा काम फिटिंग हो गया अंडरग्राउंड यूपीवीसी और सीपीवीसी का काम हो गया। 1 इंच होने से आधे इंच का काम हो चुका है। तो गाइज देखिए, आप लोग वीडियो जुड़े रहे। अब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाना। तो गाइज देखिए, यहाँ मेरा भी काम चल रहा है। तो गाइज देखिए, यहाँ पर पाइप रखा हुआ है और यहाँ से अभी मेरा पाइप ऊपर की तरफ आएगा। यहीं पर रखा है। गाइस देखिए, यहाँ पे जो नीचे से मेरा पूरा कनेक्शन आ गया है। यहाँ पे ऊपर अब कनेक्शन करना है और यहाँ से ऊपर इसी ऊपर सेंटर रखा जाएगा। गाइस देखिए, यहाँ पे मेरा भी काम चल रहा है।